जिस तरीके बड़िया मीटिंगां और वड्डी पद्धर दे उत्ते एक उलार जिहड़ा डाइवर्शन है बसपा श्रोमणी अकाली दल गठजोड़ वाल चल रही है वह इस बार फगवाड़े का नवा एक नवी पोलिटिकल हिस्टरी जिहड़ी आ लिखी जाण दे लक्षण ने। इन्नी बहुतात इन्ने ग्रुप आप बैठे ने इन्ने नौजवान मैं तो बड़ी खुशी हुई है तो हूँ असी सीट जी गढ़ी साहब वाली बड़े आराम ना जितेंगे क्योंकि सारी जित इन के हाथी होंगी जिते वोटा इन्होंने पाया उ पैनिया दूजी नहीं पैंती। श्रोमणी अकाली दल एक अजिही पार्टी है जिन्हें हमेशा अपनी वर्कर नूं बनदा मान सरदार दिता अज मैनूं पूरा यकीन हो गया वा कि हुण श्रोमणी अकाली दल बहुजन समाज पार्टी सरकार बनन तो कोई नहीं रोक सकता सरकार बननी तय वा। अकाली दल की नीतियां जिदा पहला भी इन्होंने 10 साल राज किया उस आम बंदे की बहुत ज्यादा सुनवाई होंगी सी सुनी जाती सी जदों की बाद च कांग्रेस का राज आया आम बंदे नूं तां कोई पुछदे नहीं सी कोई भी। 110% साडी पंजाब दे विच पक्की सरकार जिन्नी डिवेलपमेंट अकाली सरकार वेले होई आ अज तक कोई कह नहीं सकदा। हर वर्ग जिते जुड़ रहा यूथ जिहड़ा इह जुड़ना मैं कहिंदा शुभ संकेत आ क्योंकि आउण वाला भविख तां इहनां दा ही आ सारा। पहले तो कांग्रेस का देखो तीन थां वड्डी है उन्हों इस करके उन्हों का कोई हो ही नहीं सकता उन्हों की सरकार का हम सिद्धू साहब कहते यही है वो अपनी पार्टी निंदी जाते हैं कहते जी जे 60 सीटा जाएंगे तो ही सरकार बन के कही जाते ही सरकार बना लेनी है। हजारां लखां करोड़ साथी दिल्ली दीआं बरूहां ते खड़े रहे उत्थे इन्ना चिर विचों 750 जिदा शहीद भी हो गए किसान सानू साडे जाणी कि इह जाण के साडे दिल नूं बहुत उदों दा दुख होया असीं इस करके उहनां दे नाल नहीं रहना चाहुंदे असीं अपनी अकाली दल दी सरकार बणावांगे पंजाब दे विच ते बहुत तों वध सीटां दवा के जित दवावांगे। हाथ दे विच झाड़ू तां नहीं सोहणा लगदा कोई चज्ज दा ही हथियार होवे हाथ नहीं सोहणा लगदा। पंजे वारी की कहणा ਪੰਜੇ ਵਾਰ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹੀ ਕਿੰਨੀ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹਾਈ ਕਮਾਂਡ ਜਿਹੜੀ ਦਿੱਲੀ ਬੈਠੀ ਆ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਹਿਣ ਤੇ ਯਕਦਮ ਹੁਣ ਉਪ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਬਣਨਾ ਸੁਖਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਰੰਧਾਵਾ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਬਣਨਾ ਹੀ ਖੜੇ ਟਾਈਮ ਯੂਟਰਨ ਲੈ ਕੇ ਚੰਨੀ ਨੂੰ ਚੰਨੀ ਦੇ ਬਾਅਦ ਸਿੱਧੂ ਰਸ ਗਿਆ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸ਼ਰਾਬੀ ਜਿਹੜਾ ਪਰਿਵਾਰ ਛੱਡਦਾ ਸ਼ਰਾਬ ਨਹੀਂ ਛੱਡਦਾ ਇਹਨੇ ਸ਼ਰਾਬ ਨਹੀਂ ਛੱਡੀ ਵਾਈਫ ਇਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਤਲਾਕ ਦੇ ਕੇ ਵੀ ਚਲੇ ਗਈ ਆ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਘਰ ਨਹੀਂ ਸੰਭਾਲ ਸਕਦਾ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਐਡੇ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਸੰਭਾਲ। ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਯੂਥ ਲਈ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਦੇ ਮੌਕੇ ਪੈਦਾ ਕਰੂਗੀ ਯੂਥ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਮਤਲਬ ਇੱਥੋਂ ਯੂਥ ਜਿਹੜਾ ਪਲਾਨ ਕਰਕੇ ਬਾਹਰਲੇ ਕੰਟਰੀਆਂ ਨੂੰ ਜਾ ਰਿਹਾ ਬ੍ਰੇਨ ਡਰੇਨ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਰੋਕਣ ਵਾਸਤੇ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਦੇ ਮੌਕੇ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰੇਗੀ। ਚੰਨੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਅਸੀਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਹੀ ਲਿਆ ਵੀ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਮੈਂ ਆਮ ਆਦਮੀ ਜੋ ਆਮ ਆਦਮੀ ਦੇ ਉਹਦੇ ਘਰੋਂ ਦੇਖੋ 10 ਕਰੋੜ ਰੁਪਈਆ ਸੋਨਾ ਹੋਰ ਬੜਾ ਕੁਛ ਨਿਕਲਿਆ ਫਗਵਾੜੇ ਵਾਲੀ ਸੀਟ ਹੈ ਇਹ ਤਾਂ ਵੈਸੇ ਹੀ ਇੰਨਾ ਉਤਸ਼ਾਹ ਆ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਵੀ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚੋਂ ਰਿਕਾਰਡ ਤੋੜ ਜਿੱਤ ਜਿਹੜੀ ਆ ਫਗਵਾੜੇ ਦੀ ਹੋਵੇਗੀ। ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਵਾਲਾ ਜਿਹਦਾ ਕਿ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਨੁਕਸ ਉਹਦੇ 'ਚ ਇਹ ਆ ਵੀ ਜੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਆ ਗਿਆ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਸਾਡੀ ਮਾਂ ਬੋਲੀ ਪੰਜਾਬੀ ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਲੜਦੇ ਹਾਂ ਉਹ ਵੀ ਇਹਨੇ ਖਤਮ ਕਰ ਦੇਣੀ ਆ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਯੂਥ ਦਾ ਵੀ ਵੱਡੀ ਪੱਧਰ 'ਤੇ ਨਾਲ ਜੁੜਨਾ ਆ ਔਰ ਵੱਡੀ ਪੱਧਰ ਦੇ ਇੱਕ ਲੋਕ ਜਿਹੜੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਨਿਕਲ ਰਹੀ ਆ ਉਹੀ ਆ ਕਿ ਇਸ ਵਾਰੀ ਇੱਥੋਂ ਬਸਪਾ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਗੱਠਜੋੜ ਬੜੀ ਸ਼ਾਨ ਨਾਲ ਜਿੱਤ। नमस्कार ਸਾਂਝ ਟੀਵੀ देख रहे सारे दर्शकों का स्वागत है। मैं ਸਤੈਨਾ विधान सभा ਦੀਆਂ ਚੋਣਾਂ ਲੈ ਕੇ ਚੋਣ ਦੰਗਲ पूरी तरह ਨਾਲ ਪੱਕਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। हर एक पार्टिया के उम्मीदवार ਚੋਣ प्रचार कर रहे हैं ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਜੋੜਨ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿ लगातार सिलसिला ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ जारी है। ਤੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਫਗਵਾੜੇ ਦੇ ਖੇੜਾ ਰੋਡ ਵਿਖੇ ਪਹੁੰਚੇ ਸੀ ਜਿੱਥੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੀ ਭਰਮੀ ਮੀਟਿੰਗ ਹੋਈ ਤਾਂ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਵਿੱਚ ਯੂਥ ਨੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦਾ ਪੱਲਾ ਫੜਿਆ। ਤੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਤੇ ਯੂਥ ਨਾਲ ਵੀ ਕਰਾਂਗੇ ਤੇ ਉਮੀਦਵਾਰ ਜਸਵੀਰ ਸਿੰਘ ਗੜੀ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਆਖਿਰਕਾਰ ਯੂਥ ਨੇ ਕੀ ਸੋਚ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦਾ ਪੱਲਾ ਫੜਿਆ ਉਹ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਹੁੰਗਾਰਾ ਮਿਲਿਆ ਜੀ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਜੋ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਭਦੇ ਫਿਰਦੇ ਹਾਂ ਦੀਵਾ ਲੈ ਕੇ ਟੋਲਦੇ ਫਿਰਦੇ ਲੱਭਦੇ ਫਿਰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਕਿੱਥੋਂ ਮਿਲਣ ਅਤੇ ਇਹ ਇੰਨੀ ਬਹੁਤਾਤ ਵਿੱਚ ਇੰਨੇ ਗਰੁੱਪ ਆ ਬੈਠੇ ਨੇ ਇੰਨੇ ਨੌਜਵਾਨ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਆ ਅਤੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇਹ ਸੀਟ ਜਿਹੜੀ ਆ ਗੜੀ ਸਾਹਿਬ ਵਾਲੀ ਬੜੇ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਜਿੱਤਾਂਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਰੀ ਜਿੱਤ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਥੀ ਹੁੰਦੀ ਜਿੱਥੇ ਵੋਟਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਾਉਣੀਆਂ ਉਹੀ ਪੈਣੀਆਂ ਦੂਜੀ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦੀ। ਪਿਛਲੀ ਦਫ਼ਾ ਆਮ ਆਦਮੀ ਨੂੰ 20 ਸੀਟਾਂ ਦਵਾਤੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦਵਾਈਆਂ ਸੀਆਂ ਅਤੇ ਐਤਕੀ ਉੱਧਰ ਨਹੀਂ ਜਾ ਰਹੇ ਐਤਕੀ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਹੀ ਆ ਰਿਹਾ ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਖੁਸ਼ੀ ਆ ਵਧਾਈ ਦਿੰਦਾ ਖੁਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਵੀ ਦੂਜਿਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਮੰਗੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਸਾਡੇ
गेजू जी ने वालिया ने सनी वालिया जी साहब ने जिन्होंने हिम्मत करके सारा कुछ किया इन्होंने सानू दर्शन कराए नौजवानों के। मैं तो दिलों मतलब खुश हाँ भी जो नौजवान इन्ने तुरन कट्ठे हो के साडा काम कर तो फिर तो असं आराम नाल जिद्दे कोई प्रॉब्लम ही कोई नहीं लगता है कि गढ़ी साहब के जित के रस्ते क्लीयर होंगे नजर आ रहे। हाँ बिल्कुल जी बहुत क्लीयर हो रहा है। मैं दसा इन्नी बता च नौजवान ही जब कट्ठे हो गए तो फिर तो गढ़ी साहब की जित को रोक ही नहीं सकता जी। हाँ जी भी पार्टियां उम्मीदवार दावे कर रहे हैं कि असी साड़ी ही सरकार बनेगी की कहना चाहो? नहीं जी वो तो अमी कर रहा तुम देखो पहले तो कांग्रेस का देखो तीन थां वंडी है उन्हों इस करके उन्हों का कोई हो ही नहीं सकता उन्हों की सरकार का। हुण सिद्धू साहब कहिंदे यही आ वो अपनी पार्टी नूं निंदी जांदे आ कहिंदे जी जे 60 सीटां जाणगे तां ही सरकार बणगे कही जांदे असीं सरकार बना लेनी आ। अज दी वी उहदी स्टेटमेंट सी भाई जी असीं उहनूं पुछिआ सी भी तूं बाहर नहीं जांदा कहिंदे मैनूं कहिंदे नहीं बाहर कोई सद्दा ही नहीं मैनूं कोई बाहर। सो वह किसी ढल के नहीं राजी पे जिहड़ा हैगा वह अपना पे मैं कोई होर CM बन सके। चन्नी साहब का असी देख ही लिया वो कहिंदा सी मैं आम आदमी जो आम आदमी तो वो घरों देखो 10 करोड़ रुपया सोना होर बड़ा कुछ निकलिया तो वो आम आदमी की गल रह नहीं गई। केजरीवाल आला जिहड़ा कि सब तो वड्डा नुक्स वो ये पहली गल तो वह कहिंदा जी पंजाब चाहुंदा तां कहिंदा पानी पंजाब का दिल्ली जांदा उत्थे एफीडेविट देता उन्हें सुप्रीम कोर्ट में जिहड़ा पानी का हक है पंजाब का नहीं कल्ले का हरियाणे का भी दिल्ली का भी तो राजस्थान का भी आ। ते ओ तो बाद दूजी गल जी सब तो वड्डी मैं समझदा ये आ ते ए तो जदों चीफ मिनिस्टर बनया पहली दफा उदों पंजाब उत्थे दिल्ली विच 15,000 टीचर सीगा पंजाबी दा हुण इस वेले जे इहने दो बार बन गया मंत्री ना मुख्यमंत्री इहने घटा घटा के हुण इस वेले 400 सारा टीचर आ पंजाबी उत्थे बोलनी मना करती इहने सारिआं नूं लिखणा पढ़ना मना करता। तो जे पंजाब आ गया पंजाब चों साडी मां बोली पंजाबी जिहले असीं लड़दे हाँ वह भी इन्हें खत्म कर देनी है। इस करके इहदा कोई राइट नहीं बनता कोई। मैं सारे वीर भरावां नूं नौजवानां नूं खास करके बेनती करदा वी इहनूं बिल्कुल वोट नहीं पाउणी चाहीदी। इहनूं कहो पहलां एक्सप्लेन करे वी 15,000 तों 400 टीचर कित्थे रह गया किदां रह गया वह भी पक्के नहीं कीते टीचर ना कोई गांह भर्ती कीते आ। सो एक दिन इन्हें पंजाब जाके भी यही कुछ करना। सो इसलिए इन्हां दी कोई थ्यूरी कोई नहीं है। 96 च आपां जिताए इन्होंने लोगों ने जिताते 6-4 MP चौं चो रह गया 3 ना सर 1-3 दौड़ गए हूँ 17 च नहीं दवाते 20 कैंडिडेट MLA उन्होंने 11 दौड़ गया 9 रह गए। सो इस करके तो भी वो झाड़ू आ जिहड़ा झाड़ू का मतलब तीला तीला खिलर जाता उन्होंने कोई वेस नहीं कोई आइडियोलॉजी नहीं। अच्छा मान जी लै लो जिहड़ा चेहरा देता उन्होंने मैं पढ़ रहा देख रहा सी बैठा TV से उन्होंने प्रेस वाले ने पूछा भी मान साहब थोड़ा नाम बड़ा लेट किया कहिंदा जी जब कोई होर कोई नहीं लभा तो मेरा नाम नहीं अनाउंस करता तो क्योंकि मेरे तो अगे बहुत बड़े बड़े नाम से इस करके मेरी वारी नहीं सी आ रही। हूँ देख लिया भी सारिया टिकटा मिल गई किसी ने हूँ इधर आना नहीं पहला उड़ीक रहा सिद्धू साहब उड़ीक रहा कभी उन्होंने ढींसा साहब उड़ीक रहा आमन तो उन्होंने नाम कर दिया। सो इसलिए इन्हें जिमीदारा भी की उतों भी मुकर गया। सो इस करके कहिंदा जी नहीं मैनू फिर लास्ट ही मैंने तो अनाउंस किया चलो इस करके वह हाल जो है ये कहते शराबी जरा परिवार छड़ दिता शराब नहीं छड़ता इन्हें शराब नहीं छड़ी वाइफ यदि जी तलाक दे के चले गई है जोड़ा अपना घर नहीं संभाल सकता पंजाब एडे किमें संभाल गए। शुक्रिया। सो खुराना साहब की लगता कि यूथ में यह की भरोसा दिता गया जो अज ठाठा मारदा यूथ का इकट्ठ होया फैमिली थोड़ी ने ज्वाइन किया अज हरीश कुमार ऋषि बिल्ला जी नवदीप सिंह नवी जी अपने सैकड़े समर्थक समेत श्रोमणी अकाली दल यूथ अकाली दल उन्हें शमूलीत की आ। श्रोमणी अकाली दल एक अजिही पार्टी है जिन्हें हमेशा अपनी वर्कर नूं बनदा मान सत्कार दिता। देखो अगर गल करिए असी एक छोटे जे लैवल तो उठ के अज आशीर्वाद हैगा वा तो असं इतने तक पहुँचे हाँ तो क्योंकि श्रोमणी अकाली दल हमेशा मान सत्कार दिता तो अज मैं पूरा यकीन हुण हो गया वा कि हुण श्रोमणी अकाली दल बहुजन समाज पार्टी सरकार बनने तो कोई नहीं रोक सकता सरकार बननी तय वा। यूथ जो पला फड़िया अकाली दल अज तकरीबन 11 तो इन्हें नाल साथी है जी मेन साथी है बख बख फुआड़े के बख बख एरिए आए आ तो उन्होंने नाल सैकड़े साथी उन्होंने नाल है तो बाकी होर भी इन्होंने ये कहें कि असं एक बड़ी मीटिंग करा जितने हजारा हिसाब से बंदे कट्ठे करके अपना शक्ति प्रदर्शन भी करा तो नाले
पूरा पूरा श्रोमणी अकाली दल बहुजन समाज पार्टी सरकार बनाने पूरा योगदान पाएंगे। लगता है कि यूथ जो आज थोड़ा साथ दे 20 तरीक नु भी इसी तरह चट्टान वांग थोड़े नाल खड़ेगा। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, आज तो देख रहे अज तो तुम देखे अंदर भी मीटिंग हुई है, उस दो 250 यूथ वाले हैगे सी ते बाहर भी हुण सारे खड़े है इस वेले। तो मैं तो पूरा यकीन नहीं, पूरा विश्वास आ श्रोमणी अकाली दल की सरकार बनन जा रही है, सरदार जसवीर सिंह गढ़ी जी फुहाड़े तो जितन जा रहे हैं। सो गलबात कर लेंगे जिन्होंने अकाली दल ज्वाइन किया कि सोच के तुम अकाली दल का पला फड़िया जी? सानू जिदा अकाली दल दीतियाँ जिदा पहला भी इन्होंने 10 साल राज किया सगा, उस आम बंदे की बहुत ज़्यादा सुनवाई होंगी सी, सुनी जाती सी। जो कि बाद कांग्रेस का राज आया आम बंदे तो कोई पुछते नहीं कोई भी जी। उस तो बाद असी इस सोच में बादल साहब की सोच जिदा आम हरेक घर के उन्होंने नौकरी भी देने की कोशिश की, दिती भी बहुत लोगों घर घर आटा दाल स्कीम भी उन्होंने चलाई, नीले कार्ड वाली स्कीम भी चलाई, सारे उन्होंने चलाई जो कि बाद चो कैप्टन साहब ने तो किसी ने पूछा नहीं है जी, ना संगत दर्शन किया किसी पिंड ना कि गए ना आए। वह पार्टी पहले जुड़े से असी पहला शुरू में असी शुरू शुरू अकाली दल नाल जुड़े से, फिर बी फगवाड़े के बीजेपी से असी बीजेपी नाल जुड़ गए जिदा हुण इन्हां दा अलायंस सीगा, फिर उस तो बाद बीजेपी वाले नाल जो अकाली दल ने अलायंस तोड़ लिया फिर असी दोबारा अकाली दल दे विच आ गए जी। बीजेपी दे विच इहो जी की स्थिति बन गई सी कि छड्ड अकाली दल दा पल्ला फड़ता? उन्होंने किसान दे नाल किसानां दे नाल बहुत ज़्यादा धोखा किया सीगा, असी आप खुद किसान हैगे आ, साडे नाल उन्होंने जिदा धोखा किया, उन्होंने पहला काले कानून बनाते फिर साडे हज़ारां लखां करोड़ साथी दिल्ली दीआं बरूहां ते खड़े रहे उत्थे इन्ना चिर, विचों 750 जिदा शहीद भी हो गए किसान, सानू साडे यानी कि यह जान के साडे दिल नूं बहुत उदों दा दुख होया, असी इस करके उन्हां दे नाल नहीं रहना चाहुंदे, असी अपनी अकाली दल की सरकार बनावांगे पंजाब दे विच ते बहुत तो वध सीटां दवा के जित दवावांगे। की उम्मीदां आ श्रोमणी अकाली दल ते? सानू श्रोमणी अकाली दल तो यह उम्मीदां कि जिदा यह आम बंदियां दी आम लोगों की सरकार आता यही चाहते हैं भी साडा जिहड़ा पंजाब आ खुशहाल होवे ते तरक्की करे। 110% साडी पंजाब दे विच पक्की सरकार आ, जिन्नी डिवेलपमेंट अकाली सरकार वेले होई आ अज तक कोई कह नहीं सकता। बाकी केजरीवाल कला पंजाब क्यों दिस रहा, हरियाणा रस्ते च आंदा उत्ते क्यों नहीं इलेक्शन लड़ रहे कुछ कर दिल्ली वांग पंजाब मॉडल भी वधिया बनाया जी। पंजाब चू दिस लोगों को पैसा बहुत आ, इतों पैसा इकट्ठा करो, यूपी क्यों नहीं जा रहा? मैं तो ये देखदा बाकी हाथ के झाड़ू तो नहीं सोहना लगता, कोई चज का ही हथियार हो हाथ जी सोहना लगता। पंजे बारे की कहना? पंजे बारे तो यार देखते ही किन्नी दे इन्हां दे हाई कमांड जिहड़ी दिल्ली बैठी आ भ्रिष्ट, उन्हां दे कहन ते यकदम हुण उप मुख्यमंत्री बनना सुखजिंदर सिंह रंधावा ने, पहला तो मुख्यमंत्री बनना ही खड़े टाइम यूटर्न लै के चन्नी नूं, चन्नी दे बाद सिद्धू रस गया, हुण भी सिद्धू का कोई है नहीं गा, सिद्धू देख लो भी हुण कहिंदे सानूं नहीं चेहरा साडा कीता उपर, असी इन्हां दे उल्टा। पहले कैप्टन साहब सी तो स्थिति तो डगमगा गई सी, पर हुण चन्नी साहब हर एक सहूलत जिहड़ी लोकां नूं दित्ती जावेगी पंजाब दी, असलियत साडे सामने ही भांज आ, उन्हां दे देख ही लिया 3-4 महीने दे विच किन्ना कु पैसा इकट्ठा करके घरों पाड़ोगे, कि कित्थों है पैसा? चन्नी साहब दा तो यही है ना। बाकी मैं हुण ज़्यादा नहीं कहिंदा, लोकां सारे नूं पता वी किहड़ी सरकार की कर रही की नहीं, बिल्कुल साडी 200% साडी सरकार बणूगी, सारे साडे यूथ नूं बहुत साहब है, सारे नूं बहुत धन्नवाद करदा। अकाली दल तो स्पष्ट हो चुका जी पंजाब दे विच, अकाली दल की सरकार जिहड़ी आ इह बण गई आ हुण। किवें दावा कर रहे हो, की कारण की है जी? तुसीं नौजवानों दे विच देख लिया जो जो पंजाब दा जिहड़ी मतलब ग्रुप नौजवानों का चल पवे उहदे अगे तां यूथ दे अगे तां कोई चीज़ अड़दी नहीं हैगी जी, जिहड़ी आ देख लिया तुसीं हुण हालात जिथे जिहड़े हैगे ने यूथ दे लई, क्योंकि अजकल नशा भी बहुत विक रहा आ, हर एक पार्टियां दावे कर रही सी नशा खत्म किया जाएगा, पर श्रोमणी अकाली दल यूथ दे लई की कर रही है? देखो जी श्रोमणी अकाली दल यूथ लई रुजगार के मौके पैदा करूगी, यूथ वास्ते जिहड़ी मतलब इत्थों यूथ जिहड़ा प्लान करके बाहरले कंट्रियां नूं जा रहा ब्रेन ड्रेन हो रही है उन्होंने रोकण वास्ते इत्थे जिहड़े रुजगार के मौके मुहैया करेगी। सरदार सुखबीर सिंह बादल जी अपने प्रोग्राम में पहला स्पष्ट कर चुके ने नौजवानों के विच कोई निराशा नहीं आएगी जी, नौजवान जिहड़े ने ते अपने पंजाब दे विच जिहड़ा पुराना पंजाब साडा हुंदा सी मतलब शक्तिशाली पंजाब वो पंजाब जिहड़ा दुबारा अहीं सुपना लिया होया वह पंजाब जिहड़ा बनावांगे आऊगा। कितें सुपने ही बन के तां नहीं रहना चाहणगे, इन्हां ते अमल भी कीता जाएगा, क्योंकि बाकी सरकारां दावे करदियां बाद विच भुल जांदियां। देखो ये अकाली दल का इतिहास है जी, कभी ये झूठे दावे नहीं करता है जी,
तुसीं देख लिया जद सुखबीर सिंह बादल जी ने घट्टो घट्ट नहीं तो वह पांच साल जिहड़े सारे बाहरले कंट्रियां दे जिहड़े प्लेयर ने पंजाब दे विच कबड्डी कप चलदे सी खेलण आउंदे सी उहनूं देख के उहनां प्लेयरां नूं ते पंजाब दे नौजवानां विच इक जोश पैदा होया सी चंगे वधिया शरीर रखण दा। उह सारा इह उहनां दे प्रोग्राम बंद करन करके नौजवान जिहड़ा इहनां नूं सेध देण दा कोई बंदा पंजाब विच टकरिया नहीं ते जिहड़ी साडी नौजवान सी की पीढ़ी उह जिहड़ी आ उह इत्थों थड़क गई सी। हुण नौजवान समझ रहे ने, आप सहयोग दे रहे ने, आप आ रहे ने, इत्थे पहुँच रहे ने, कहिंदे वी सानूं उही सरकार जिहड़ी आ पहली चाहीदी है कि जिहड़ा उह पंजाब दा जिहड़ा इतिहास जा सके। गड़ी साहब अज श्रोमणी अकाली दे नाल वड्डी लीड दे नाल यूथ जिहड़ा आ जॉइन कीता, की कहना चाहोगे? तुसी लगातार ही देख रहे हो, पूरा मीडिया फगवाड़े दा देख रहा कि जिस तरीके नाल वड्डियां मीटिंगां और वड्डी पद्धर दे उत्ते इक ओलार जिहड़ा डाइवर्शन है बसपा श्रोमणी अकाली दल गठजोड़ वल चल रही आ, उह इस वार फगवाड़े दा नवां एक नवीं पोलिटिकल हिस्टरी जिहड़ी आ उह लिखी जाण दे लक्षण ने और बड़े शुभ संकेत ने। जिन्हें नौजवान अज श्रोमणी अकाली दल शामिल होए आ, मैं उन्हां दा सारिया का स्वागत करता हाँ। बड़ी आस लैके आया, कहिंदे असीं बाकी पार्टियां नूं छड्ड के जिहड़ा सानूं श्रोमणी अकाली दल ते माण आ, इन्हां दी जिहड़ी आस ते बुर लगेगा कि नहीं? क्यों नहीं लगेगा, असीं जिहड़ियां नीतियां जिहड़े प्रोग्राम लीके आ उह सारे नौजवानों लई तां है, चाहे वह इन्हां नूं रोज़गार करन लई नौजवानों दे धियां पुत्तां पंजाबियों नूं 5 लाख रोज़गार 5 लाख रुपया ब्याज मुक्त रोज़गार देने की गल की होवे, चाहे वह देश विदेश में पढ़ने लिए 10 लाख रुपया ब्याज मुक्त कर्जा देने की गल की होवे, चाहे फगवाड़े नूं जिला भी बनाउणा आ तां जिला हैडक्वार्टर ते सारे ही जिहड़े रोज़गार कम धंधे इन्हां नौजवानों के ही सैट होने आ, चाहे असीं मैडिकल होस्पिटल जिहड़ा वड्डा बनाउण जा रहे हैं इत्थे जिहड़ा ऐलान किया 500 बैड का, उहदे च भी सारी जवानी सेहतमंद रहनी आ। इस करके ये सारे जिहड़ा फायदा जिहड़ा आ कल्ला नौजवानों का ही नहीं, पूरे समाज का इहदे च भला होना आ। फ्यूचर दे लई यूथ दा जिहड़ा कि अहम रोल हुंदा, लगदा कि हुण जित दे करीब करीब पहुँच रहे हो? बिल्कुल, जेकर नौजवानों का जिस तरीके नाल प्यार आशीर्वाद मिल रहा, अज भी तुसीं देख लो सवेर दी मैं 8 मीटिंगां वड्डियां जिहड़ियां, एक तां तुसीं कल नमूना देखे लिया सीगा ते उदां दे 8 नमूने मैं अज कढ के आया, तो इस तो बाद 2 नमूने हुण शेपुरी प्रेमपुरे ते पीपा रंगी 3 नमूने होर है इस तो बाद, और इत्थे ही मैं ऑलरेडी क्योंकि 2 प्रोग्राम साढ़े एको टाइम पर पॉइंट हो गए 5 बजे, उत्थे दफ्तर वालों गलती लग गई तो 5 बजे 2 मीटिंगां रखिया गई, ऑलरेडी अद्धा घंटा लेट चल रहे। इस करके ये जिहड़ा यूथ का भी वड्डी पद्धर ते नाल जुड़ना आ और वड्डी पद्धर दे एक लोक जिहड़ी आवाज़ है जिहड़ी वह निकल रही आ, उही आ कि इस वारी इत्थों बसपा श्रोमणी अकाली दल गठजोड़ बड़ी शान नाल जितेगा। कलर साहब अज यूथ बड़ी आस दे नाल जिहड़ा कि पार्टी नाल जुड़िया, की कहना चाहो? वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह। जदों लोगों को पता लग जाता भी हुण सरकार बन जा रही आ, उहदे विच यूथ का अहम योगदान हुंदा ते वह जो हवा नूं देख के भी और उन्हां दा वह भी चाहते होंगे कि असी ये नवीं सरकार दे विच अपना योगदान पाइए, इस करके हर वर्ग जिते जुड़ रहा उत्थे यूथ जिहड़ा ये जुड़ना मैं कहना शुभ संकेत आ, क्योंकि आने वाला भविख तो इन्हों का ही है सारा, राजनीतिक तौर पर भी इन्होंने अगे आना, तो अज जो यूथ जुड़े उन्हों का स्वागत भी करदा ते नाल नाल ये बेनती भी ये भविख साडा हैगा, इस करके उन्होंने पूरा लग रहा, हर एक लग रहा भी सरकार 100% अपनी बन रही आ। बाकी जी फगवाड़े वाली सीट है ये तो वैसे ही इन्ना उत्साह आ, मेरा ख्याल भी सारे पंजाब चो रिकॉर्ड तोड़ जित जी फगवाड़े की होगी, हर वर्ग नौजवान अज जिदा दैलियां तुम कल देखी थी राणीपुर, अज बिल्कुल जिदा पता नहीं तो उन्होंने पता लग गया, वो एक कंपीटिशन की चल पी भी वो कहना मैं उन्होंने वड्डी करनी, वो कहना वो तो वड्डी करनी आ, इस करके मैं समझा और खास तौर पर नौजवान जिन्हें जुड़ रहे हैं ये एक आने वाला शुभ संकेत आ भी अपनी सरकार बन रही है, और इतना गली साहब वड्डे मार्जन से जित के इतों जाएंगे और डिप्टी मुख्यमंत्री बन के इनू जिला बनाएंगे और बाकी मसले सारे हल करेंगे। सो अज असी फगवाड़े खेड़ा रोड में पहुंचे से जिथे वड्डी गिनती दे विच यूथ ने श्रोमणी अकाली दल का पल्ला फड़िया, तो आसां बहुत सारिया लैके आए हैं कि सानू श्रोमणी अकाली दल से माड़ा, बाकी आने वाला समय दसेगा कि यह यूथ इसी तरह 20 तरीक न श्रोमणी अकाली दल से बसपा का साथ देगा कि नहीं। सो इस मिनिस्टर कैमरामैन जसी सैन की इजाजत, धन्यवाद। फगवाड़ा दे विच आशू दी हट्टी दा खुला चैलेंज, जित्थों तुहानूं मिलणगे शहर विच सब तो सस्ते रेट ते सूट, लहंगे, साड़ियां ते प्लाजो। आशू दी हट्टी दा एक ही वादा, तुहानूं मिलणगे वधिया क्वालिटी दे कपड़े, पर रेट नहीं होवेगा ज्यादा। एक बार विजिट जरूर करो आशू दी हट्टी, ऑपोजिट बस स्टैंड फगवाड़ा।